भाई आज हमारे वेलकम मोटर में सूफी साहब बहुत बढ़िया इंजन लेत के मिस्त्री हैं और अच्छे खैराती हैं। जितने भी जो इंजन खैरात मैंने अलग अलग करवाए उन सब इंजनों का दोबारा ऑपरेशन हुआ इनके यहाँ हुए। इंशाल्लाह जब से इनके यहाँ इंजन लैत हुए हैं किसी भी इंजन में कोई शिकायत नहीं आई। सभी दोस्त और जितने मिस्त्री हैं वो हमारे सूफी साहब के यहाँ सब ही अपने इंजन भेजते हैं, छोटे बड़े सब बहुत बढ़िया काम करते हैं और अपने हाथों से करते हैं।